हेलो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन दो प्याज़ा। चिकन दो प्याज़ा को उसका नाम इसलिए मिला क्योंकि उसमें दो तरीके के प्याज डलते हैं, एक बारीक कटा हुआ और एक बड़ा क्यूब्स में कटा हुआ प्याज जो हम बाद में डालेंगे। तो आइए देखते हैं चिकन दो प्याज़ा कैसे बनाया जाए। चलिए, तो सबसे ज़रूरी चीज़ इसमें है चिकन। इसके लिए मैंने लिया है करीबन 1 किलो चिकन जो मैंने छोटे छोटे पीसीस में काट लिया है। ग्रेवी के बेस के लिए मैंने लिया है बारीक कटा हुआ प्याज। तो ये है 4 बड़े प्याज बारीक कटे हुए, ये हैं 4 बड़े बारीक कटे हुए टमाटर और ये है एक बड़ा प्याज जो मैंने बड़े बड़े क्यूब्स में काट लिया है। ये है करीबन 3 बड़े चम्मच दही और 3 हरी मिर्च, और हमें चाहिए 2 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, करीबन 4 से 5 बड़े चम्मच तेल, एक बड़ी इलायची, 4 से 5 लौंग, 1 इंच करीबन दालचीनी। मसालों के लिए यूज़ किया है मैंने आधा छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच मिर्ची पाउडर। इसमें मैंने मिक्सचर यूज़ किया है कश्मीरी लाल का और तीखा लाल का, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, 1/4 चम्मच काली मिर्च और नमक स्वाद अनुसार। ये रेसिपी बहुत ही आसान है। इसके लिए मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया है जिसमें अब हम तेल गरम करेंगे। पैन गरम हो गया है, अब हम इसमें डालेंगे तेल और उसको गरम होने देंगे। तेल गरम हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे अपने खड़े मसाले। करीबन 1 मिनट बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने के लिए प्याज को करीबन 5 से 6 मिनट लगते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा प्याज भून चुका है, गोल्डन ब्राउन हो चुका है। इसमें अब हम डालेंगे 2 बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और कटी हरी मिर्च। इसको हम चलाएंगे करीबन 1 मिनट के लिए। इसको ज़्यादा नहीं भूनना है। अब एक बहुत ही अच्छा एरोमा आएगा अदरक लहसुन और मिर्ची के पेस्ट का करीबन 1 मिनट बाद। अब इस पॉइंट पे हम अपने टमाटर इसमें डाल देंगे और टमाटर डालते ही अब हम इसमें अपने मसाले डालना शुरू कर देंगे। तो मसालों के लिए अब हम डालेंगे 1 चम्मच धनिया, आधा चम्मच हल्दी, 1/4 चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच मिर्ची का पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। और जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने अभी तक इसमें गरम मसाला नहीं डाला है, ये हम बाद में डालेंगे। मसालों को अच्छे से मिला लें और इसको करीबन 5 से 7 मिनट तक धीमी आंच पे ढक के पका लें। अब 7 मिनट हो चुके हैं। अब आप देख सकते हैं कि मसाला अच्छे से पक गया है और इसने बहुत अच्छे से तेल भी छोड़ दिया है। आपको इस बात का ध्यान रखना है कि ये ज़्यादा पके नहीं और मसाले जले नहीं। अब हम इसमें डालेंगे अपना कट चिकन और हम चिकन को अच्छे से मिला लेंगे ताकि ये पूरा मसाला चिकन में अच्छे से लपेट जाए। अब आप अपनी गैस की आंच तेज कर लें और इस चिकन को करीबन 2.5 से 3 मिनट तक अच्छे से पकने दें ताकि ये चिकन अंदर से टेंडर हो जाए और बहुत ही सॉफ्ट बन जाए। 3 मिनट बाद इस चिकन को ढक के धीमी आंच पे पकाएं करीबन 5 से 7 मिनट के लिए। तब तक आप अपना दही फेंट लें। दही यूज़ करने का कारण ये है कि ये चिकन में थोड़ी खटास लाएगा और चिकन को टेंडर होने में मदद करेगा और चिकन भी आपका सॉफ्ट बनेगा, उसमें बिल्कुल भी हार्डनेस नहीं रहेगी। अब 7 मिनट हो चुके हैं। अब अपना चिकन आप चेक करें, थोड़ा सा मिला लीजिए ताकि मसाले नीचे लगे नहीं। अब सही समय है इसमें दही डालने का, तो इसमें हमने अपना फिटा हुआ दही डाल दिया है और इसको डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लें ताकि दही अच्छे से ग्रेवी में मिल जाए।
अब हम इसमें डाल सकते हैं बड़े प्याज के क्यूब्स और अच्छे से मिला दीजिए इसको। अब चिकन को ढक के करीबन 7 से 8 मिनट तक पका लें। अब 7 से 8 मिनट हो चुके हैं, तो आप देख सकते हैं कि चिकन ने अपना सारा पानी छोड़ दिया है। बहुत अच्छी बात है, इसमें हमने बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था। अब यही सही टाइम है, इसके अंदर हम अपना गरम मसाला डाल सकते हैं। गरम मसाला आखिरी में डालने से उसका फ्लेवर ग्रेवी में रहता है। इसके बाद इसको अच्छे से मिला लें और ये देखने के लिए कि चिकन अच्छे से पक गया है कि नहीं, एक फोक से उसको हल्का सा पियर्स करके देखें और देखें कि चिकन का जो मांस है वो हड्डी से निकल रहा है कि नहीं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि हमारा चिकन बहुत अच्छे से पक चुका है। इसको अब ढक के गैस बंद कर सकते हैं और आप चाहें तो इसको अच्छे से कोरिएंडर से गार्निश कर सकते हैं। मुझे कोरिएंडर मिला नहीं, इसलिए मैं गार्निश नहीं कर पाया क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है। चिकन हमारा रेडी है। अब आप इसको परोसिए और चाव से खाइए। तो हमारा चिकन तैयार है। इसको टेस्ट करके देखते हैं कि कैसा बना है। बहुत ही लाजवाब, बहुत ही ऊंधा चिकन बना है। बहुत ही सॉफ्ट, टेंडर, मसालों का सही मिश्रण। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। चलिए मिलते हैं अगली बार। टाटा, बाय बाय।